भाई श्री माता वैष्णो देवी कटरा रेलवे स्टेशन और हम इस टाइम खड़े हैं ये जाने वाली हमारी अंडमान एक्सप्रेस, जैसा कि चेन्नई सुपर सेंट्रल एक्सप्रेस जाने वाली गाड़ी हमारी 16/031 16/032 और फाइनली अपनी गाड़ी लग चुकी है, देख सकते हैं भाइयों। और भीड़ देखो भाई, भीड़ देखो क्या भीड़ है, ये टोटल ही जर्नल वालों की भीड़ है। देखो पूरे प्लेटफॉर्म भरा पड़ा है भाई, और इतनी भीड़ हो चुकी है कि आप अंदाजा लगा सकते हो कि 1 सेकंड न लगी, मतलब 1 मिनट न लगी है और गाड़ी भर चुकी है। ये मात्र अपनी 1 घंटे की भीड़ है। अभी 8 बजे एक गाड़ी गई है, दूसरी गाड़ी हमारी 10:30 बजे जानी है, उसी की भीड़ है ये। आप देख सकते हो, इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो कि भीड़ कितनी है और यात्रा कितनी आ रही है, देख सकते हो भाइयों। और देखो भाई भीड़ करे भरने वाली है, देख रहे हो अभी आ रही है पब्लिक, उंगे से भी आ रही है और इंगे से जा रही है, देख सको भैया। आज मैंने लाइव इसलिए नहीं ले पाया है क्योंकि भैया लाइव हमारा कैमरा ख़राब हो जाता है, वीडियो क्वालिटी अच्छी नहीं आती है, इसी वजह से मैंने रिकॉर्डिंग करके डालनी पड़ रही है। और देख सकते भाई भीड़ अभी मात्र 40 मिनट हुई है, 1 घंटा भी ना हुआ, अभी 40 मिनट हुई है और इतनी भीड़ हो चुकी है। अब इसी बात से तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि दीपावली के बाद इतनी भीड़ आनी स्टार्ट हो गई है। लग रहा है कि स्पेशल गाड़ी चलानी पड़ सकती है, रेलवे कोशिश करेगी कि स्पेशल गाड़ी चलाएंगे क्योंकि सर्दियों में यात्री ज़्यादा आते हैं। नंबर 1 यहाँ की ब्यूटी, नंबर 2 स्नोफॉल, नंबर 3 यात्रियों का खाली होना, सबले ही आते हैं। और यहाँ घूमने के लिए तीर्थ स्थान भी ज़्यादा है, जैसे कि हमें श्री माता वैष्णो देवी और अपना पटनी टॉप, शिवखोड़ी और नैनीताल और तुम्हारा हिमाचल और सोनमर्ग, गुलमर्ग, ये सब इधर ही पड़ते हैं।